दोस्तों, मैं दिनेश कुमार दवाकर स्टडी माई राइट चैनल से मैं आपको दिखाऊंगा आज व्हाइट बोर्ड का ओपनिंग, मतलब इसका अनबॉक्स कैसे होगा और कितने का आया, क्या प्राइस है और इससे बढ़िया वीडियो बनेंगी। अब इसको मैं खोलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कितने का आया है और क्या क्वालिटी है इसकी। ठीक है, इसको खोलते हैं। आज ही मैंने ये ऑफलाइन खरीदा है। एक तरफ वाइट है और एक तरफ ग्रीन। एक तरफ इस पर चौकटी देख सकते हैं और एक तरफ इसके मार्कर। अब इसको खोलते हैं। तो ये हमारा व्हाइट बोर्ड बाहर आ चुका है। ये बॉक्स है इसका। ये व्हाइट बोर्ड 3x4। एक साइड से ये ग्रीन है, ये ग्रीन है। इस पर चौक से हम पढ़ सकते हैं, पढ़ा सकते हैं किसी को भी। 3x4 साइज है इसका और इसको कहीं भी आप टेबल पर रख सकते हो, दीवार पर भी लगा सकते हो। ये साइज है। तो ये अमेज़न और फ्लिपकार्ट पर महंगा है, ऑफलाइन सस्ता पड़ता है। 800 से 900 के बीच में आता है। इस पर ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से आप इसको खरीद सकते हैं। वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।